जानिब से मुमकिन आबी जारियत बिहाड़ी में सैलाब के खर्चे के पेश नजर मॉक एक्सरसाइजेस का एहतमाम किया गया। मजीद आपको बताएं कि बिहाड़ी में दरिया सतलुज हेड सलाम के मकाम पर मुख्तलिफ इदारों की जानिब से मॉक एक्सरसाइजेस में ज़राई इंतजामिया, रेस्क्यू 1112, पुलिस, सिविल डिफेंस, महकमा हेल्थ, म्यूनसिपल कमेटी, लाइव स्टॉक समेत मुतादिद महकमों ने हिस्सा लिया। मॉक एक्सरसाइजेस के दौरान सैलाब में फंसे लोगों को रेस्क्यू करने और रिलीफ कैंप्स में मुंतकिल करके इलाज मुआवजे की फर्जी मशकें की गई।